नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज 24 सच तक भारत में तनुज सिंह। आप देख रहे हैं आज की ताजा खबर। अब ट्रेन में ज्यादा सामान ले जाने पर लगेगा चार्ज। रेलवे हवाई यात्रा की तर्ज पर लागू कर रहा है लगेज सिस्टम। तय सीमा से ज्यादा सामान ले जाने पर देना होगा एक्स्ट्रा चार्ज। प्रयागराज जंक्शन, कानपुर सेंटर, मिर्जापुर, अलीगढ़, टूडा समेत कई प्रमुख स्टेशनों पर नई व्यवस्था की जाएगी। एंट्री एवं एग्जिट पर लगाई जाएंगी कई इलेक्ट्रॉनिक वजन मशीनें। SC1 यानी 70 किलो तक मुफ्त में जा सकता है व्यक्ति। SC2 यानी 50 किलो तक मुफ्त में जा सकता है व्यक्ति। स्लीपर यानी SC3 यानी 40 किलो तक मुफ्त में जा सकता है व्यक्ति। वहीं जनरल डब्बे में केवल 35 किलो तक सामान लेके जाने की अनुमति दी गई है।